ये सीख गए तो कभी धोखा नहीं खाओगे, न खुद से और न ही दूसरों से। नंबर 1, मजबूर। किसी को भी आपसे प्रेम करने के लिए मजबूर न करें, क्योंकि इस प्रकार का रिश्ता कभी सफल नहीं होता है। नंबर 2, कार्य से आनंद। छोटे से छोटे क्षणों का आनंद लेने की कोशिश करें और खुद के द्वारा किए गए कार्य से स्वयं को खुश रखने की कोशिश करें। नंबर 3, उम्मीद। अगर खुश रहना है तो सबसे बड़ी बात यह ध्यान रखें कि किसी को समझे बिना कभी भी कोई उम्मीद न करें, चाहे वह आप खुद क्यों न हो। नंबर 4, पसंद। वह करें जो आपको पसंद है, लेकिन इससे पहले सोचें कि यह आपके लिए फायदेमंद भी है या नहीं। नंबर 5, भरोसा। किसी भी व्यक्ति पर आसानी से भरोसा न करें, क्योंकि वास्तविक जीवन में किसी को भी समझना बहुत मुश्किल है। नंबर 6, चुगली। सबसे महत्वपूर्ण, कभी किसी की चुगली न करें।